तो राजन भाई, रोहित भाई का कमेंट है, उनका बजट 35,000 है। 35,000 में उनको फुल गेमिंग सेटअप करना है, मतलब विद मॉनिटर। तो क्या बेस्ट आप दे सकते हो? 35,000 आप डाल रहे हो, 2,000 रुपए और डाल के 37,000 में ये पीसी पूरा बिल्ड ले सकते हो। इसका कॉन्फ़िगरेशन है i5 12400 है, प्रोसेसर है, गीगाबाइट का मदरबोर्ड है, 610 मदरबोर्ड है, 730 ग्राफिक कार्ड है, 4GB ग्राफिक कार्ड है, कलरफुल का 8 डेटा XPG, 16GB रैम है, 512 SSD है XPG का, एंटी स्पोर्ट का 550 और पावर सप्लाई 80 प्लस ब्रॉन्ज है, फिंगर का मॉनिटर 24 इंच विद कॉम मॉनिटर 100 हर्ट्ज के साथ। जो इसमें कैबिनेट हुआ है 4 फैन RGB एंटी स्पोर्ट का 4 फैन कैबिनेट यूज हुआ है। पूरे पीसी बिल्ड के साथ में कीबोर्ड माउस फ्री है। ये पूरा पीसी बिल्ड है जो 37,000 में आपका हो जाएगा।